ये कौवा अपनी भूख मिटाने के लिए अपनी जान गंवा लेती है। दरअसल ये कौवा फैल्कन को एक अंडे को तोड़कर खा लेती है और दरअसल फैल्कन बर्ड अपने अंडे को घोंसले में छोड़कर कहीं जाती है, तभी वहाँ पर एक कौवा एक अंडे को खाकर चली जाती है। फिर कुछ समय बाद फैल्कन वापस अपने घोंसले में आती है तो देखती है कि एक अंडे को किसी ने खा गया, लेकिन फिर फैल्कन को पता लगता है कि इसके पीछे किसकी हाथ है। फिर फैल्कन बर्ड उसे दोबारा अपने घोंसले में आने का इंतजार करती है। तभी कुछ देर बाद फिर से कौवा आती है। फैल्कन को अंडे खाने पर जैसे ही घोंसले में कौवा घुसती है, वैसा ही फैल्कन काम तमाम कर देती है कौवा को।